शेर कभी छुप कर शिकार नहीं करते, बुजदिल कभी खुलकर वार नहीं करते। शेर कभी छुप कर शिकार नहीं करते, बुजदिल कभी खुलकर वार नहीं करते। और हम वो हैं जो हैप्पी न्यू ईयर कहने के लिए जनवरी का इंतजार नहीं करते, जनवरी का इंतजार नहीं करते। हैप्पी न्यू ईयर 2022 इन एडवांस। गुल ने गुलशन से गुलफाम भेजा है, सितारों ने आसमां से सलाम भेजा है। मुबारक हो आपको नया साल, हमने तहे दिल से आपको पैगाम भेजा है, हमने तहे दिल से आपको पैगाम भेजा है। हैप्पी न्यू ईयर 2022 इन एडवांस, नया साल मुबारक हो।